नमस्कार मित्रांनो मराठी प्रिंट ऑडिओ बुलेटिनमध्ये आपलं स्वागत आहे सध्या तापमानात प्रचंड वाढ होत आहे पुढील पाच ते सात दिवसात भारतातील कोणत्या भागात कसे हवामान असेल याबाबत भारत मोसम विज्ञान विभागाने एक ऑडिओ बुलेटिन प्रसिद्ध केले आहे ते ऑडिओ बुलेटिन आम्ही तुमच्यासाठी घेऊन येत आहोत चला चलातर ते बुलेटिन ऐकूया नमस्कार भारत मौसम विज्ञान विभाग के ऑडियो प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है आज 14 अप्रैल 2025 का दिन है मैं डॉक्टर शशिकांत अगर हम बात करें आने वाले पाँच सात दिनों में वेदर की तो हीट वेव की स्थितियाँ राजस्थान में उन्नीस तारीख तक बने रहने की संभावना है गुजरात में 15 से 17 अप्रैल के बीच में पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ दिल्ली और पश्चिम मध्य प्रदेश में 16 से लेकर के 18 अप्रैल के बीच में हीट वेव की स्थितियाँ देखे जाने की संभावना है एक इंटेंस पश्चिमी विक्षोभ जो कि पश्चिमी हिमालय क्षेत्र को सोलह तारीख से प्रभावित करेगा इसके प्रभाव में वहाँ पर सोलह से लेकर के बीस अप्रैल के बीच में जिसकी पीक एक्टिविटी अठारह उन्नीस को रह सकती है उसके प्रभाव में ठंडस्थान लाइटनिंग डस्टबिन और ओलावृष्ट के साथ साथ भारी वर्षा भी जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में 18 उन्नीस अप्रैल को होने की संभावना है इससे सटे हुए जो मैदानी क्षेत्र हैं पंजाब हरियाणा और उत्तर प्रदेश वहां पर भी 18 से लेकर के 20 तारीख के बीच में ठंडस्तौन के साथ हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा देखे जाने की संभावना है अगर हम भारी वर्षा की बात करें तो उड़ीसा में पंद्रह और सोलह तारीख को भारी वर्षा हो सकती है आसाम मेघालय में सोलह से अठारह के बीच में नागालैंड मणिपुर मिजम त्रिपुरा में सत्रह अप्रैल को भारी वर्षा हो सकती है ओलावृष्टि की बात करें तो आज पूर्वी मध्य प्रदेश में ओलावृष्टि हो सकती है झारखंड में कल पंद्रह अप्रैल को ओलावृष्टि होने की संभावना है ठंड स्कॉल की बात करें तो पचास से साठ किलोमीटर प्रति घंटे की हवाओं के साथ गंगे पश्चिम बंगाल बिहार झारखंड में चौदह और पंद्रह अप्रैल को ठंड स्कॉल होने की संभावना है अगर आप मुख्य रूप से 24 घंटे के चेतावनियों की बात करें तो आज ठंड ठंडस्तान की एक्टिविटी पूर्वी भारत पूर्वोत्तर के राज्य दक्षिण प्रदीप भारत महाराष्ट्र और मध्य भारत खासतौर से मध्य प्रदेश भद्रवा छत्तीसगढ़ यहाँ पर ठंड ठंडस्तान की एक्टिविटी हो सकती है मुख्य जोन आज का बिहार झारखंड और पूर्वी मध्य प्रदेश और उसके आसपास के क्षेत्र रहने वाले हैं परंतु ठंडस्तौन की एक्टिविटी पूर्वी भारत पूर्वोत्तर राज्य दक्षिण प्रदीप भारत महाराष्ट्र और मध्य भारत में हो सकते हैं आज दक्षिण पश्चिम राजस्थान में हीटवेव की स्थिति भी देखे जाने की संभावना है केरल में उमस भरा मौसम रह सकता है नमस्कार जय जय भारत मित्रांनो हवामान संबंधी आमचा हा प्रोग्रॅम तुम्हाला कसा वाटला हे आम्हाला कमेंटमध्ये नक्की कळवा धन्यवाद अशाच माहितीसाठी मराठी प्रिंट यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा व साठी बेल आयकॉनवर क्लिक करा